गुजरात से हेतल, स्वागत है आपका। हाँ मैम, मुझे वैद्य से बात करनी है। जी करिए। जी आदाब, बताइए क्या सवाल है आपका। मुझे खांसी का प्रॉब्लम है, अभी 2 दिन से हो रही है। तो मुझे खांसी का घरेलू नुस्खा चाहिए। जी 2 दिन से खांसी वाले तो कभी हमें बात नहीं करते, लेकिन आपका एहसान कि आपने हमें फ़ोन किया। आपके किचन में एक चीज़ पाई जाती है जिसको कहते हैं पीपलें। ये गरम मसालों की ज़ात की है। 1-1.5 इंच की लंबी बड़ी खूबसूरत सी फाइल है पीपलें। आप लिख लीजिए पीपलें। अगर आपको नहीं पता तो आपके घर में किसी और को पता होगा। अब ये पीपल आधी तोड़िए दांत से और इसको मुंह में रखिए, थोड़ी देर घुमाते रहिए, चूसते रहिए, फिर ये नरम हो जाएगी। फिर इसे चबा के खा लें और 1 गिलास गर्म पानी पी लें। ऐसा आप दिन में 2 बार कर सकते हैं। आप देखेंगे कि 2 दिन की खांसी 2 दिन में भी ठीक होना मुमकिन है। अगले कॉलर एमपी से हैं राज तिवारी जी, स्वागत है आपका। नमस्ते मैम। नमस्कार। मैम मेरा छोटा वाला भाई है, उसकी उम्र है, उसकी दाढ़ी मूछ नहीं उग रही। क्या एज है उनकी? 25। तिवारी साहब, बच्चे को प्रोटीन की मात्रा दीजिए, प्रोटीन की। और एक अच्छा प्रोटीन अगर आप देना चाहें तो गौन मोरिंगा सफ़ेद आता है, गौन मोरिंगा सफ़ेद, ये ले लीजिए 100-200 ग्राम और इसका पाउडर बनाइए। रॉ मटेरियल लेना है, आधा ग्राम पानी में डाल के रोज़ाना पिला दिया करिए। दूध में डालकर भी पिला सकते हैं। एक खुराक रोज़ाना कम से कम दीजिए और 6-7 महीने देंगे तो उनकी ये परेशानी ठीक होना मुमकिन है। कॉलर प्रेमलता आर्या भोपाल से, स्वागत है आपका। जी बोलिए। मैडम, ये मुझे डॉक्टर साहब से पूछना है। मेरे ये पैर में है ना, मेरे पैर में झंझनी आती है और पूरा पैर तलुआ मेरा वो बहुत दर्द रहता है, और घुटने से लेके मतलब लेफ्ट वाला। और मुझे है ना था, मेरे यूट्रस का ऑपरेशन हुआ था मेरा, तो वो ले सकते हैं क्या? सर बताते हैं गोंद खिया और गोंद मोरिंगा थायराइड के लिए। जी अगर आपका ऑपरेशन हो चुका है और 15 दिन गुजर चुके हैं आपको ऑपरेशन को, तो आप ये ले सकते हैं। और जो तरीका मैंने बताया उससे ही लें। गौन मोरिंगा तो वो थायराइड के लिए लेते हैं, धनिया के साथ, मेथी और आंवले के साथ। और गौनसिया आधा ग्राम सुबह शाम पानी से, बगैर चर्बी के दूध से या जूस से भी ले सकते हैं अगर आपको शुगर नहीं है। इसी तरकीब से लीजिए, आपको फ़ायदा मुमकिन है। कॉलर महाराष्ट्र से महादेव जी, स्वागत है आपका। नमस्ते मैम। जी नमस्कार। ये मैम मुझे पिंपल है, पिंपल थोड़ा ज्यादा ही है, तो नहीं बैठ रहे। पिंपल्स हैं, आपकी एज क्या है? 31 है। 31। पिंपल्स का अच्छा इलाज है कि पेट ठीक रखा जाए और खून की गर्मी को कम कर दिया जाए। पेट की और खून की गर्मी को कम कर दिया जाए। आप कोई ऐसा इलाज जानते हैं तो ले सकते हैं। मैं एक इलाज जानता हूँ जो बहुत अच्छा है, और वो ये है कि जैतून का रसायन आता है जिसे हम नमक जैतून भी कहते हैं, जैतून का रसायन भी कहते हैं, और एस्टेक जैतून भी कहते हैं। ये बड़ा अच्छा होता है। ये 100 ग्राम भी ख़रीद लें तो काफ़ी रहेगा। ये देखने में नमक जैसा, लेकिन जायके में नमकीन नहीं होता। ये 1 चुटकी में जितना आए 1 गिलास पानी मिला के सुबह और ऐसे ही शाम को किसी भी वक्त ले सकते हैं, खाने से पहले, खाने के बाद। आपके पिंपल्स तो बहुत जल्दी जाएंगे और भी बहुत फ़ायदे होंगे। और इसको पूरा ख़त्म कर लेना ताकि फिर दोबारा से ये परेशानी ना हो सके। बस्ती से हैं शिल्पी जी हमारे साथ, स्वागत है आपका।
मैम वो हमारी 5 साल की बेटी है, मतलब बाथरूम बहुत ज्यादा करती है, 10-15 मिनट में यहाँ। ठीक है जी 5 साल की जी बेटी? 5 साल की ये बेटी। तो खुद बच्ची लग रही हैं। हाँ देखिए, इस वक्त बाथरूम ज़्यादा आता है। जब हमारे हवा में मॉइस्चर होता है तो बाथरूम ज़्यादा आता है। फिर भी अगर आप चिंतित हैं तो सौंफ का पानी निकाल लें रोज़ाना थोड़ा सा, और उस बच्ची को पिला दिया करें। बच्ची का बाथरूम आना ज़रूरत के मुताबिक हो सकता है। अगले कॉलर हैं राखी। स्वागत है राखी जी, कहाँ से बात कर रही हैं? नमस्ते मैम, इलाहाबाद से बोल रही हूँ। जी नमस्कार, आपका प्रश्न क्या है? जी बाल बहुत झड़ रहे हैं। कब से? 1 साल से। आपकी एज क्या है? 24। ठीक है। आज तो कमाल ही हो गया राखी सावंत जी। आज सब यंगस्टर फ़ोन कर रहे हैं, उनको बालों की परेशानी है। पता नहीं सब तय करके बैठे हैं, समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन आसान है इसका इलाज। देखिए, बालों के लिए मैं भी यूज़ करता हूँ, ये बुढ़ा आदमी हूँ, और अगर आप ये कहें तो कि मैंने आज यूज़ किया तो मैं कहूँगा हाँ। एक नारियल पानी रोज़ लें, और उसमें एक आता है गौन मोरिंगा सफ़ेद, याद रखना सफ़ेद वाला लेना है, गौन मोरिंगा सफ़ेद। ये रॉ मटेरियल ले लें 100-200 ग्राम, और इसको पाउडर बना के रख लें। एक नारियल पानी ख़रीदें और उसमें आधा ग्राम इसका पाउडर मिलाएं। ये बेहतरीन किस्म का होता है, सफ़ेद वाला, सफ़ेद गौन मोरिंगा ही लीजिए। रोज़ एक बार पी लिया करें, आपके बाल ऐसे कि संभाले न जाएं। और मेरे बाल अभी तक हैं, और मैं बुढ़ा आदमी हूँ। लोग इससे थोड़ी, मेरे जो यार दोस्त हैं वो जलन महसूस करते हैं कि उनको सब टकले हो गए। वो मेरी बात मानते नहीं। और अपना ख्याल रखिए इसी तरह, बालों का भी और हर चीज़ का। जिन मकानात की हम ख्याल नहीं रखते, वो मकान भी 25 साल में खंडर बन जाते हैं। इस जिस्म की इसी तरह आप हिफाजत करिए। कोई भी रोग हो तो यूनानी में उसका इलाज है, लेकिन थोड़ा वक्त लगता है। आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। शाहीन अख्तर अगले कॉलर हैं, स्वागत है आपका। जी हाँ जी बोलिए। वो मेरी मम्मी है 75 साल की, उनके घुटनों में बहुत तेज दर्द रहता है। कितने सालों से? 75। कितने सालों से दिक्कत है ये बहुत टाइम से है, बहुत इलाज कराया, उनको फायदा नहीं है। हेल्थ भी है उनकी जी। हाँ देखिए, मम्मी का ऐसी ख्याल रखिए, और ये यूनानी से ठीक हो सकता है। और मुद्दतों से आपने इलाज किए हैं, तो कभी दर्द हो तो दर्द की दवा भी ले सकते हैं। मैं जो दवा बता रहा हूँ ये दर्द की नहीं है, ये मर्ज़ की है। 5 से 10 दिन में फ़ायदा शुरू होगा, तो थोड़ा सब्र ज़रूर करेंगी मम्मी, अगर इतनी उम्र वाली हैं। इस उम्र के लोग बहुत साबिर होते हैं, तो सब्र के साथ कैप्सूल टी केयर, टी फॉर टाइगर, सुबह और शाम नाश्ते और खाने के बाद पानी से, बग़ैर चर्बी के दूध से, या शुगर नहीं है दूध से भी दे सकते हैं, जैसा आपको आसान हो। ये सब चीज़ों से फ़ायदा करती है, लेकिन 5 से 10 दिन आप मुझसे कुछ ना कहें, और फिर 5 से 10 दिन में राहत होने लगती है। 1 महीने में आप मुतमईन हो जाते हैं, और अगर 1 महीने में फ़ायदा हो जाए तो 3-4 महीने वालिदा साहिबा को दवा ज़रूर देना, ताकि बाकी उनकी ज़िंदगी सेहत के साथ गुजर सके। के साथ कुछ और कॉलर्स। रविंदर हैं आगरा से, स्वागत है आपका। नमस्ते मैम। नमस्कार। रविंद्र बात कर रहा हूँ मैं आगरा से। हाँ जी मैम, मेरे को मेंटल स्ट्रेस बहुत ज्यादा रहता है जी, तो कोई दवाइयाँ ले रहे हैं आप? हाँ, ट्रीटमेंट चल रहा है, लेकिन साइड इफेक्ट बहुत ज्यादा करती हैं जो अंग्रेजी दवाई होती है ना। तो उनसे आपकी एज कितनी है? एज मेरी हाँ 24 ईयर। 24 जी।
हाँ देखिए, ये तो अच्छा है कि आप आगरा में हैं और अपनी फ़िक्र करते हैं। अपनी फ़िक्र करना बहुत ज़रूरी है। तो बेटा एक बात बताऊं आपको, बहुत ज़रूरी बात, जो भी लोग सुन रहे हैं उनके लिए बड़ा ज़रूरी है कि 1 घंटा पैदल चलने से भी हमारा जो स्ट्रेस है वो ख़त्म होता है, डिप्रेशन ख़त्म होता है। अच्छा, एक ये कि अगर हमने ज़्यादा ख्वाहिशें बढ़ा ली हों तो ख्वाहिशों को भी लगाम देने से भी हमारा स्ट्रेस कम होता है। हम पर हमारे पैदा करने वाले भगवान के इतने एहसान हैं, हमें इतना कीमती बनाया है कि हम उसके किसी एहसान का भी शुक्र अदा नहीं कर पाते। मिसाल तौर पर हमें आँखें दी हैं और मेरा एक आँख से काम चल सकता है लेकिन मुझे 2 आँखें दी हैं। ऐसे ही एक हाथ से काम चल सकता है लेकिन 2 हाथ दिए। इतना सब कुछ दिया है और ये इतना कीमती है कि अगर मेरी एक आँख कोई मांगे 10 करोड़ में तो मैं मना कर दूंगा। एक आँख की कीमत इतनी है, तो हमें उसका शुक्र अदा करना चाहिए खूब। अगर हम कहीं नाशुक्री कर रहे हैं तो उससे भी डिप्रेशन होता है। जो है उस पर खूब शुक्र करिए, फिर भगवान खुश हो जाता है। एक तो ये ज़िंदगी जो है तकलीफ़ उठाने का नाम है, याद रखें। ये जो जिस हाल में है, रईस है, गरीब है, वो तकलीफ़ उठा रहा है। कोई औलाद की, कोई बीवी की, कोई माँ की, कोई बच्चे की, लेकिन हर शख्स तकलीफ़ में है। लोग पैसे वाला आदमी देख के सोचते हैं इसे कोई तकलीफ़ नहीं होगी, लेकिन पैसे वाले का भी परिवार बहुत बड़ा होता है और वो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ उठाता है। तकलीफ़ उठाना सीखिए, तकलीफ़ से लड़ना सीखिए और जो भी हालात हैं उनसे मुकाबला सीखिए। और एक नुस्खा बता दूं, मैंने आपको बहुत बड़ी बात इसलिए कह दी कि मैं जवानों से खिताब करना चाहता था कि वो समझ लें। आज के लोग, बच्चे जानते नहीं कि कितनी जद्दोजहद थी ज़िंदगी में, जो आपके लिए बहुत आसानी के रूप में आई है। देखिए, छोटी हड़ 100 ग्राम, इसको भून लें बादाम के या कैस्ट्रॉल ऑयल में भून लें, तभी इसको पाउडर बनाएं। 100 ग्राम छोटी हड़, 300 ग्राम धनिया और 200 ग्राम आंवला, और इसमें 30 या 40 ग्राम छोटी इलायची और 100 ग्राम गोंद मोरिंगा सफ़ेद, इन सब का पाउडर बना के 1 चम्मच खाली पेट यानी निहार मुँह पानी से खाया करें, सादे से। ये एक ही खुराक काफ़ी है और ज़रूरत पड़े तो एक खुराक रात को भी ले सकते हैं सोते समय। आपका दिमाग को सुकून देगा बहुत। इस पाउडर को भी खा सकते हैं और इसमें शक्कर भी मिला सकते हैं या शहद मिला सकते हैं। जिस तरह आपको आसान हो खाइए, आपको फ़ायदा होना मुमकिन है। राजस्थान से अगले कॉलर जगदीश पुरोहित जी, स्वागत है आपका। हाँ मैडम, नमस्कार। नमस्कार। हकीम साहब बिरादर हैं? जी आदाब पुरोहित जी। आदाब आदाब हकीम साहब आदाब। जी फरमाइए पुरोहित साहब। सर, मेरे मिसेज को घुटने की बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और शुगर भी है। ठीक है, एज कितनी है? एज तो है 67। ठीक है। अच्छा देखिए, चाहे तो एक एक करके इलाज करें या अलग अलग भी एक साथ भी कर सकते हैं। गोंद स्याह एक काले गोंद का नाम है जो ज़रा मुश्किल से मिलता है और नकली भी मिलता है। तो असली लेना, कड़वा बहुत होता है, बहुत ही कड़वा होता है। मैंने अपनी ज़िंदगी में इतनी कड़वी चीज़ नहीं देखी। ये अगर 100 ग्राम भी असली मिल जाए तो आधा ग्राम सुबह, आधा ग्राम शाम पानी के साथ या बगैर चर्बी के दूध के साथ आप उन्हें दिया करें और 5-10 दिन सब्र करें। थोड़ा 5 या 10 दिन में फ़ायदा शुरू होता है। और किसी को ज़रा सा दर्द बढ़ के फिर कम होता है, क्योंकि ये दर्द की दवा नहीं है। तो इत्मीनान रखें। ये 100 ग्राम भी आपको मिल गया तो ये ख़त्म होने से पहले उनका रोग मुक्त होना मुमकिन है। आपके घर में अगर ये वेस्टर्न टॉयलेट ना हो तो वो ज़रूर लगवा लें, ऐसे मरीज़ों के लिए चाहिए, नहीं तो बार बार वो मर्ज हो जाता है। अगर वेस्टर्न टॉयलेट है तो फिर नहीं होता। और अगर ज़रूरी समझें तो
जैतून का सिरका आता है, रात को 3 चम्मच पानी में मिलाकर 1 गिलास छोटे चाय के चम्मच मैडम को पिलाया करें। आप देखेंगे कि उनकी डायबिटीज़ भी स्थिर रहने लग सकती है। बात करते हैं अगले कॉलर से। बीकानेर राजस्थान से हमारे साथ जुड़ गए हैं। आपका स्वागत है। आपका नाम क्या है? नाम बियाराम। ठीक है, आपका सवाल क्या है? सवाल मैडम ये है कि मुझे एलर्जी होती है, आंखों में पानी आना, नाक में पानी बहना। जी, एज क्या है? एंड उम्र क्या है आपकी? उम्र है 35। हाँ देखिए, ऐसे रोगी जिनको आँखों में पानी, नाक में पानी, छींकें, बलगम, खांसी, ये निशानी है उन लोगों की जिनमें इम्यूनिटी कम है। इम्यूनिटी की दवाएं लें, जो आप जानते हैं वो भी ले सकते हैं, जो मैं बताता हूँ वो भी ले सकते हैं। इम्यूनिटी के लिए एक घरेलू नुस्खे के तौर पर उन्नाब, लिसोड़ा, अलसी 100-100 ग्राम 30 ग्राम पीपले मिलाकर पाउडर बनाएं, 1 चम्मच सुबह शाम खाएं। गर्म पानी पीना बहुत बेहतर है, 5 बार गर्म पानी पिएं। और आपको चाहिए कि अगर ये नहीं बना पाते हैं तो माजून आर केयर इम्यूनिटी की एक ऐसी दवा है जो इस वक्त हर रोगी और जो निरोगी हैं उनको भी लेनी चाहिए, ताकि हमारी ज़िंदगी सुरक्षित रह सके। जी, नेक्स्ट कॉलर छत्तीसगढ़ से ललिता साहू जी, स्वागत है आपका। जी मैम, सर से बात करना है। जी ललिता जी आदाब, बताइए क्या सवाल है, क्या सेवा है? सर मेरे कमर में दर्द होता है और पैर से जलन होता है। बेटा उम्र बताइए अपनी और कब से है? 30 साल। जलन शुरू हुआ है 1 महीने पहले, कमर भी वैसी। बेटा क्या कोई एक्सीडेंट हुआ था, गिरे थे? इतनी उम्र में ये तकलीफ नहीं होती है। नहीं, पैर से जलन हो रहा है तब। ठीक है, अच्छा, आप मेरी बात नहीं समझ रहे, कोई बात नहीं। देखिए आपकी उम्र ऐसी है कि यहाँ पर तकलीफ़ ऐसी नहीं होनी चाहिए। ये 40-45 साल के बाद में कभी होता है, तो हो सकता है कोई झटका लग गया हो सकता है आपको कोई सिजेरियन ऑपरेशन हुआ हो, कोई इसके बाद ऐसा होता है। बहरहाल अपना बहुत ख्याल रखिए। आपकी उम्र बहुत कम है और वेस्टर्न टॉयलेट आपके घर में नहीं हो तो सबसे पहले वो लगवाना है। कोई दवा शुरू नहीं करें, ऐसा कुर्सी वाला बाथरूम आपके घर में होना ज़रूरी है, नहीं तो ये मर्ज बढ़ता जाएगा कितनी भी दवा करते रहें। ये होगा तो आप उसी पर अपनी ज़रूरत पूरी किया करें। और या तो कैप्सूल टी केयर, टी फॉर टाइगर, सुबह शाम नाश्ते और खाने के बाद पानी से, दूध से, जूस से, जैसा आपके हालात हों ले सकते हैं। या फिर आप गोंद स्याह मिल जाए, आधा ग्राम सुबह शाम लेना, लेकिन गोंद स्याह का असली मिलना ज़रूरी है ताकि आपको फ़ायदा कर सके। कॉलर दरभंगा से हैं योगेंद्र जी, स्वागत है आपका। हाँ दीदी नमस्कार। जी नमस्कार। हाँ, हम दवा लिए थे आगे सप्ताह, आज 15 रोज हो गया, 20, 15, 16 रोज हो गया। जोगिंदर राय दरभंगा से बोल रहे हैं। 15 रोज दवाई लिया हो गया, वो बोले जो हो जाएगा ठीक, थोड़ा बहुत पता चल जाएगा। कब्ज की दवा लिए हैं? हाँ, कमर दर्द, ये घुटना दर्द। ठीक है, बढ़ा तो नहीं, बहुत ज्यादा तो नहीं हुआ दर्द आपका? कौन सी दवा लिया आपने? हेलो, हाँ, आपने कौन सी दवा ली है? और हमको कैप्सूल जैसे भेजे हैं हमको, कोरियर सर्विस से पैसा दिए हैं। ठीक है। अच्छा देखिए, ये 15 दिन में या तो थोड़ा सा बढ़ जाना चाहिए या कम हो जाना चाहिए, और आप एकदम इसमें फ़ायदे की उम्मीद ना रखें। 1 महीने में 10-20% फ़ायदे की उम्मीद रखें। 1 महीना गुजरने दें, अभी आपको अंदाज़ा भी नहीं है। और कब्ज़ की दवा आपने ली नहीं है, कब्ज़ की दवा लेते रहिए। कब्ज़ अगर ठीक नहीं रहेंगे तो दवा भी काम नहीं करेगी। तो कब्ज़ की दवा आप कोई भी ले सकते हैं, ये जारी रखें। 1-2 महीना ज़रूर इस्तेमाल करें ताकि आपको एक इतना फ़ायदा हो जाए कि आप बता सकें। बढ़ा तो नहीं है आपका दर्द? अगर बढ़ता तो आप बहुत शिकायत करते, जिस तरह से आप बात कर रहे हैं
और कम हुआ है तो आपको अंदाज़ा नहीं, सिर्फ 10-20% फ़ायदे की उम्मीद रखें 1 महीने में। चाहे भगवान इससे ज़्यादा फ़ायदा दे दे, लेकिन मेरी तरफ से आपको यह है कि 10-20% फ़ायदा हो जाए, तब भी खूब ऊपर वाले का शुक्र करें। इतनी जल्दी मत मचाएं, क्योंकि इसमें संयम वाले लोग चाहिए कि महीना 2 महीना भी संयम कर सकें, उन लोगों को फ़ायदा मुमकिन है। जी, आइए बात कर लेते हैं नेक्स्ट कॉलर से। हमारे साथ शशि हैं फरीदाबाद से, स्वागत है आपका। हेलो। हेलो, नमस्कार जी। जी नमस्कार, आपकी आवाज़ ना बहुत कम आ रही है, तेज़ आवाज़ में बात कीजिए। मैं हकीम साहब से बात करना चाहती हूँ। जी आदाब, मैं आपसे कलाम कर रहा हूँ, बताइए क्या सवाल है। मेरे बेटे की उम्र 30 साल है और उसको नज़ला वगैरह रहता है हमेशा, और अब सूखी खांसी है उसको, उसका प्लीज इलाज बताइए। मैं 2 साल से आपका प्रोग्राम देख रही हूँ। मैंने सुना है कि बहुत को आराम मिलता है। भगवान करे मुझे भी आराम मिल जाए आपकी दुआ से। ज़रूर मिलेगा। आपकी नीयत, आपका भरोसा ऊपर वाले पर हो, मुझ पर नहीं होना चाहिए। देखिए, अभी फ़िलहाल तो उस बच्ची को, जो बच्चा है उसको, पीपलें हैं आपके किचन में, गरम मसाले में ये लंबी लंबी पीपलें होती हैं, वो आधी तोड़ें और उसको कहें कि मुंह में रख ले। मुंह में रखे रहेगा तो वो नरम पड़ जाएगी, फिर उसे चबा के चूस के खा लें और 1 गिलास पानी गरम पिलाएं और 5 बार गरम पानी रोज़ाना पिलाएं। ये सूखी खांसी, वक्ती खांसी तो अभी चली जाएगी 2-4 दिन में, ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ। लेकिन नज़ला खांसी ये पुराना है, तो इसके लिए माजून आर केयर सुबह शाम 1-1 चम्मच गर्म पानी से खिलाएं। खट्टी चीज़ों का प्रयोग बिल्कुल बंद कर दें बच्चे पर, और ये अगर जल्दी भी ठीक हो जाए बच्चा तो 5-6 महीने अगर आज आप इलाज करें तो फिर ये हमेशा के लिए इसमें क़ुव्वत मुदाफ़ियत यानी बीमारी से लड़ने की ताकत, जिसे रोग प्रतिरोधक क्षमता कहते हैं, इससे आ जाएगी और फिर ये अपनी बीमारी से खुद लड़ सकता है, पूरी जीवन भर लड़ सकता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी जिसमें कम होती है, वो हमेशा नज़ले खांसी के मरीज रहते हैं। नेक्स्ट कॉलर हैं विमलेश कुमार, स्वागत है आपका। हाँ, मेरा नाम विमलेश कुमार है। हमको गठिया बीमारी हो गया। एज क्या है आपकी? 20 वर्ष। 20? जी। बेटा कब से है ये बीमारी आपको? हाँ हेलो। विमलेश, कब से ये परेशानी है? विमलेश, अच्छा ठीक है, मैं समझ गया। विमलेश, आप मेरी बात गौर से सुनिए। बेटा आपकी उम्र बहुत कम है, पता नहीं क्यों छोटे उम्र के बच्चे के फ़ोन आ रहे हैं, और आप मेरी बात गौर से नहीं सुनेंगे तो बहुत ज़रूरी है मेरी बात गौर से सुनना। अभी रोग शुरू हुआ है, अभी इलाज हो सकता है, लेकिन 6-7 महीने इलाज करें, ठीक है। देखिए, अलसी को भून लें, अलसी को भूनकर पाउडर बना लें या भूनकर रख लें। 1 चम्मच सुबह चबा के खाया करें इस अलसी को, और 1 कैप्सूल टी फॉर टाइगर कैप्सूल टी केयर। उसके बाद आप पानी से, दूध से या जैसे भी चाहें ले सकते हैं। ये खाना खाने के बाद ही लेना है कैप्सूल टी केयर सुबह शाम, और 1-1 चम्मच हल्की सी भुनी हुई अलसी सुबह शाम खाएं, और जल्दी भी फ़ायदा हो जाए तो 6-7 महीने खाना, ताकि ये रोग मुस्तकिल तौर पर आपकी बॉडी से निकल सके। बात करते हैं यूपी से, मालती जी जुड़ गई हैं हमारे साथ, स्वागत है आपका। हाँ भैया, सलीम खान नमस्ते। बहन जी नमस्ते। जी मालती जी, आपकी बात हो चुकी थी कार्यक्रम में? नहीं हो पाई थी बेटा, कट गई थी बेटा बात। ठीक है, आप सवाल करिए, बताइए। सलीमान खान नमस्ते जी। आदाब, कैसी हैं मालती जी? बताइए, अपनी पूरी बात कह दीजिए। आज ये कह रहे हैं 4 साल से आपका प्रोग्राम देख रहा है और सभी लोगों से कहते बात करवा दो, हम भी बात करते तो हमारी कॉल क्यों नहीं लगती? हमें इस बात की बहुत फील रहता। अरे आज तो लग गई ना। हाँ लग गई, तो हम बात बता रहे हैं आपको। ये कह रहे हैं हमारा पेट बहुत बड़ा है। अच्छा। तो हाथ पैर ठीक है, लेकिन वो कोई भी दवा खाते, जीरा कुछ भी खाते, लेकिन वो कम नहीं हो रहा हमारा पेट। ऐसा कोई उपाय बता दो को पेट कम हो जाए।
और जो जोड़ों में दर्द रहता ना हमारे माने जेठानी के क्या कह रहे, और नसों में दर्द रहता है, उनके लिए भी ये कोई दवा बता दो। और खुजली होती तो हम वो अलसी और भूंज ली थी हल्की सी, तो उसी में एक चुटकी वो सोडा मिला करके और सुबह खाते हैं। वो कितने दिन खाना है? और कितने दिन से खा रहे हैं? अभी तक तो फायदा हो जाना चाहिए। अभी हमने पहले खाया था 1-1.5 महीने, तो फिर 1-2 साल नहीं हुई, अब फिर होने लगी। अरे तो फिर शुरू कर दीजिए। कोई चीज़ ऐसी आपके खाने में आती है जो आपको एलर्जी करती है, और इस नुस्खे से तो आपको फ़ायदा हुआ है। और देखिए, हाँ देखिए मैम, देखिए हम ना 30 कॉल 35 कॉल ले पाते हैं एक प्रोग्राम में, और दिन में 4-5 1-1 घंटे के प्रोग्राम करते हैं। तो हमें मालूम है कि आपको बुरा लगता होगा, कई साल से आप बात कराने कह रहे हैं, सैकड़ों लोग लाइन में रहते हैं, और आज बात हो गई, आपकी शिकायत दूर हो गई। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी सुन रहे होंगे जिनकी हमसे बात नहीं हो पाती। हम उनसे माफ़ी चाहते हैं, और हमारे हेल्पलाइन नंबर पर हमसे भी बेहतर डॉक्टर बैठे हुए, अगर हमसे बात ना हुआ करे तो डॉक्टर से बात कर सकते हैं हेल्पलाइन नंबर पर। ये आप लाइव बात कर रहे हैं। अच्छा, आपका सवाल का जवाब दे दूं, काफ़ी लंबी बात हो गई, तो हमें शॉर्ट में बात करनी पड़ती है क्योंकि बहुत पेशेंट लाइन में इंतज़ार करते हैं। तो एक तो ये कि आप रोज़ाना मेथी रात को आधा चम्मच मेथी पाउडर बना के रात को पानी में डाल दिया करें, और सुबह को ये पानी पी लिया करें। ठीक है, ये आपके पेट के लिए। और कैप्सूल टी केयर, टी फॉर टाइगर, कैप्सूल टी केयर सुबह शाम खाएं, बगैर चर्बी के दूध से, पानी से या जूस से, जैसे आपके हालात हैं। तो आपका दर्द नसों का, कमर का, ये सब जाना मुमकिन है। लेकिन हमारे घर में जिनको भी ये प्रॉब्लम है, उनके घर में ये कुर्सी वाला बाथरूम ज़रूरी है, वेस्टर्न टॉयलेट जिसे कहते हैं। वेस्टर्न टॉयलेट नहीं है तो आपको फ़ायदा कम होगा, मुश्किल से होगा, और बार बार तकलीफ़ होगी। वेस्टर्न टॉयलेट है तो दवा एक बार फ़ायदा करेगी, तो फिर दोबारा फ़ायदा की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। जी, बात करते हैं बिहार से अगले कॉलर से। चंदन जी हैं, स्वागत है आपका। हाँ मैडम। हाँ जी, बोलिए। हाँ मैडम, ऐसे है ना कि हम चंदन जी बोल रहे, 30 वर्ष उम्र है मेरा मैडम। ठीक है। आज से 3-4 दिन पहले मैडम ऐसा है ना कि सुबह में हम सफाई कर रहे थे, तो कमर जो है ना पकड़ लिया है, करीब 15 दिन हो गया है पकड़े हुए, लेकिन छूट नहीं रहा है। अच्छा, कमर में दर्द है? हाँ देखिए, या तो आप एलोपैथ इलाज कराएं, और फौरी तौर पर एलोपैथ इलाज कराएं। अगर नहीं हो किसी सूरत तो फिर आप यूनानी इलाज कर सकते हैं। कैप्सूल टी केयर सुबह शाम लें, कैप्सूल टी केयर, टी फॉर टाइगर सुबह शाम लें, और ज़्यादातर आराम करें अभी, और इससे आप ठीक हो सकते हैं। इलाज तो आपने ज़रूर लिया होगा, तो या दोनों इलाज एक साथ ले सकते हैं, कैप्सूल टी केयर भी और डॉक्टर का इलाज भी, एलोपैथ भी ले सकते हैं, और आपको फ़ायदा मुमकिन है। आइए बात कर लेते हैं कुछ और कॉलर से। स्वागत है आपका। सुदेश जी, स्वागत है आपका। हाँ जी। कहाँ से बात कर रही हैं? जी, दिल्ली से। आपका सवाल क्या है? मेरे पैरों में दर्द रहता है, पिंडलियों में, और बिल्कुल नीली नस हो रही है, काली से नीली नीली। एज क्या है आपकी? 45 जी। हाँ देखिए, ये उम्र है दर्द होने की। इस उम्र में दर्द होता है, ये कोई ऐसी बड़ी और बुरी बात नहीं है। बुरी बात यह है कि अगर बहुत दिन से है और आप वो दवा खाए जा रहे हैं जो रोज़ आपका दर्द ठीक करती है, फिर रोज़ हो जाता है, तो हमें चाहिए कि हमें फिर एक यूनानी इलाज कर लेना चाहिए। और ऐसे रोगियों के लिए सबसे पहले तो घर में ये वेस्टर्न टॉयलेट होना ज़रूरी है, ताकि वो हमेशा के लिए ठीक हो सकें। कभी कभी तो वेस्टर्न टॉयलेट होने से ही हम ठीक हो जाते, दवा की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। अगर हमें गोंद स्याह मिल जाए, काला गोंद, सुबह शाम आधा आधा ग्राम खाने
से हम ठीक हो सकते हैं। लेकिन ये गोंद नकली बहुत मिलता है, असली लेना चाहिए। काला गोंद एक कड़वा गोंद होता है जिसे गोंदसिया भी कहते हैं। अगर ये ना मिले तो कैप्सूल टी केयर, टी फॉर टाइगर, सुबह शाम खा सकते हैं। इससे भी आपको फ़ायदा मुमकिन है।